Alright, good morning students. Welcome back. So this is going to be the last class for the chapter called as animal tissues. Study of animal tissues rather. So in this section we will be talking about muscular tissue and nervous tissue. ठीक है, muscular tissue and nervous tissue that ends with our chapter. ठीक है. And maybe zoology का common chapter हम लोगों को यही है. Then we will let's see how it goes with the foundation portion. ठीक है. So let's get started with muscular tissues. ठीक है. अब muscular tissues हमको क्यों पढ़ना है? What is so special about muscular tissue? Right? What is the role of muscles in your body? Right? So muscles are associated with something called as contraction and relaxation. A phenomenon called as contraction and relaxation. It is because of this contraction and relaxation you are able to do your all day-to-day activities of your life. For example, if you talk about writing, when you are writing, also there are so many muscles which are working in unison or which are working together. And they bring about this particular activity with respect to writing. If you're walking, there are several muscles of your leg, there are several muscles of your arms which are working in unison. Even when you're breathing, when you're talking, right? So breathing ke time pe diaphragm contract relax ho raha hai, ribs ke beech ke muscles contract relax ho rahe hai. Theek hai? When you're talking, your tongue ke muscles contract and relax ho rahe hai. So basically, when you talk about this contraction and relaxation, right, this contraction and relaxation is associated to bring about the normal day-to-day activities of your life. So something so special about muscular tissue is their property of contraction and relaxation. Cool. Ab unke paas ye special property kaise aayi? They have the special property of contraction and relaxation due to certain contractile proteins. So we will talk about general characteristics of muscular tissue. Muscular tissue की general characteristics में सबसे पहला point हम लोग क्या लिखेंगे? That they show the property of contraction. They show the property of contraction and relaxation. Contraction and relaxation. This contraction and relaxation is due to contractile proteins. Contract करने वाले proteins. There are specialized proteins which are only associated with the function of contraction and relaxation. So because contraction and relaxation ho raha hai, kiske wajah se ho raha? Because of the contractile proteins. Now specifically there are two major proteins jo aapko baat karna hai, that is actin and myosin. Actin and myosin. Theek hai? So ye aapko yaad karna hai, actin and myosin. That's it. These contractile proteins, they are associated with bringing about contraction. जैसे हमने muscular, जैसे हमने connective tissue में we spoke about collagen. Collagen is associated with tensile strength. Strength बढ़ाता है. Elastin is associated with elastic properties. Similarly, actin and myosin are associated with contracting ability of that particular tissue. Cool. So this is all associated of anything and everything related to muscles. Anything and everything related to muscles are associated or called as general properties. में हम लिखेंगे पहला property ये हो गया. This is the first property. This is the second property and the third property. Let's try to understand. These contractile proteins are bringing about the contraction and relaxation. ठीक है. Study of muscles. Your study of muscles is referred to as myology. Is myology. मतलब muscles से related सब कुछ myo. ठीक है. Cancer of muscles is called as myoma. ठीक है. अब something special about muscles again. So when you talk about the specifically जब मैं ये बोल रहा हूँ तो दी प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ दी मसल सेल और ऑल्सो कॉल्ड एज मायोसाइट. मसल सेल को ही मायोसाइट बोलेंगे. सो मसल सेल और मायोसाइट इज दी एनाटॉमिकल यूनिट.
एनाटॉमिकल यूनिट, एनाटॉमिकल यूनिट या हिस्टोलॉजिकल यूनिट ऑफ मसल्स, ठीक है। सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ द मसल सेल, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ द मसल सेल इज कॉल्ड एज सार्कोलेमा, सार्कोलेमा, ठीक है। एंड द साइटोप्लाज्म इज कॉल्ड एज, साइटोप्लाज्म इज कॉल्ड एज सार्कोप्लाज्म, ठीक है। सो दिस वाज माय सेकंड प्रॉपर्टी। थर्ड प्रॉपर्टी कैंसर को क्या बोलते हैं, फोर्थ प्रॉपर्टी क्या है, मसल सेल इज कॉल्ड मायोसाइट, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज कॉल्ड सार्कोलेमा, साइटोप्लाज्म इज कॉल्ड सार्कोप्लाज्म। दिस वर द जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मसल्स। Cool. So now what we have to talk about is three types of muscles. ठीक है, ये जनरल कैरेक्टरिस्टिक लिख लिया, मैं इतना पार्ट इरेज कर लेता हूं, उसके बाद we'll try to understand the types. So for our better understanding, we have categorized types of muscles को हमने तीन कैटेगरी में पढ़ा है, ठीक है। सो द फर्स्ट टाइप ऑफ मसल विच वी हैव टू टॉक अबाउट इज स्ट्राइटेड मसल्स। हम इसका डायग्राम ले लेंगे, ठीक है। द अदर वन इज कॉल्ड एज स्मूथ मसल्स, एंड द लास्ट वन इज कॉल्ड एज कार्डियक मसल्स। ठीक है, स्ट्राइटेड मसल्स, smooth muscles and cardiac muscles. So if you have to take up the diagram for striated muscles, अब ये specific ऐसे specific muscles हैं जिसमें striations दिखते हैं, मतलब under the microscope if you view, if you take a piece of your muscle from the bicep and if you have to view it under the microscope, आपको under the microscope बहुत सारे ऐसे tiny striations दिखेंगे, lines दिखेंगे, ठीक है। So hence they call it striated muscles. इसमें lines नहीं दिखते, इसलिए इसको बोलते smooth muscles. ठीक है, एंड कार्डियक कम्स फ्रॉम द वर्ड हार्ट, राइट। सो स्पेशलाइज्ड मसल्स ऑफ द हार्ट, स्पेशलाइज्ड मसल्स ऑफ द हार्ट आर कॉल्ड एज कार्डियक मसल्स, ठीक है। तो स्ट्राइटेड मसल्स का हम एक डायग्राम ले लेते हैं, उसके हिसाब से वी ट्राई टू राइट डाउन लिस्ट आउट द कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स, ठीक है। सो व्हेन यू टॉक अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक फीचर, पहला कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होगा, दे आर अरेंज्ड इन bundle like appearance and each cell will be cylindrical, each cell will be cylindrical or ribbon shaped, ठीक है। so each cell will be cylindrical, ये एक cell है बेटा पूरा, ठीक है, myocyte या muscle cell. now because they are in long fibrous pattern, hence we also call it as muscle fiber या myofiber, ठीक है। सो एक मायोफाइबर अगर आप देखते हो, सो फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या था, सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर। सेकंड प्रॉपर्टी क्या है बेटा, दे हैव अ पेरिफेरली प्लेस्ड न्यूक्लियस, एंड न्यूक्लियस कैसा होगा, मल्टी न्यूक्लिएटेड, दे हैव पेरिफेरली प्लेस्ड न्यूक्लियस एंड द न्यूक्लियस इज मल्टी न्यूक्लिएटेड। कैरेक्टरिस्टिक्स आपको खुद से लिखना है, मैं बोल रहा हूं कैरेक्टरिस्टिक, बोलते बोलते मैं डायग्राम बना रहा हूं। सो कैरेक्टरिस्टिक्स आई एम नॉट राइटिंग इट ऑन द बोर्ड, जो चीजें मैंने नहीं बोला है वही मैं बोर्ड पे लिखने वाला हूं। इज दैट वेरी क्लियर, राइट। सो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक क्या लिखा मैंने, फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक क्या है, दे आर सिलिंड्रिकल शेप, शेप ऑफ द मसल। सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है, दे हैव पेरिफेरली प्लेस्ड न्यूक्लियस, एंड बिकॉज
पेरिफेरली प्लेस न्यूक्लियस एंड थर्ड प्रॉपर्टी क्या है, दे आर मल्टी न्यूक्लिएटेड, दी सेल्स आर मल्टी न्यूक्लिएटेड, ठीक है, हेंस सिंस दे आर मल्टी न्यूक्लिएटेड दी सेल दी स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज सिंगल, वो मैं लिख दूंगा, ठीक है, और एवरी पर्टिकुलर मायोसाइट विल शो सर्टेन ऑल्टरनेट डार्क एंड लाइट बैंड will show alternate dark and light band. अब ये dark and light band आपको क्यों दिख रहा है? Because of certain striations. देखो ये dark band दिखेगा. अब ये बीच में light है. अब एक और dark band. अब एक और light band. So it is alternate dark and light band. Now alternate dark and light band क्यों है बेटा? Why do you think? It throughout होगा. मेरे को कट्टा ला रहा है. But still चलो आपको so I am just drawing it in one particular cell, you can draw it in the other cells as well, okay, so make sure that you do it in your notebook because I am going to check it once you come back to the class, is that very clear? So come back, so what are we talking about? We are talking about they show alternate dark and light band. So what you can see here is the light band. And what you can see here is the dark band. अब ये किससे बने हैं? These alternate dark and light band is due to the presence of certain filaments. ठीक है? ये filament किससे बने हैं? Actin and myosin. ठीक है? So जहाँ पे dark band है, common sense लग जाता है, dark band है, वहाँ पे दोनों filament overlap हो रहे हैं. और जहाँ पे light band है, वहाँ पे thin filament overlap हो रहे हैं. So when you talk about actin here, actin basically forms the thin filament. दो filament होते हैं बेटा muscles में. It forms the thin filament and myosin forms the thick filament. इसमें अगर confusion हो रहा है कि अगर exactly confusion हो जाओगे actin thin बनाता है thick बनाता है तो इसको ये आप कैसे करोगे आप actin So, actin की जगह पे थोड़ा सा बंगाली प्रोनाउंसिएशन ला दो actin की जगह पे call it as actin. तो logical लग जाता है कि actin क्या बनाता है thin filament. ठीक है, so a thin filament and thick filament. So at the place where both of these filaments overlap, thin and thick filaments they overlap, they form the dark band. ठीक है, where only thin filament is present, they form the light band. ठीक है, so alternate striations ऐसे striations दिखते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं striated muscles. और जैसे ही ये striations के वजह से can you say there is a striped pattern समझते हो, जैसे shirts में stripes होती है, long ऐसे लंबे stripes होते हैं, horizontal stripes होते हैं, stripes का मतलब समझ रहे हो ना, एक dark light gel कैसी stripe कपड़े पहनते हैं, right? तो stripes, ये stripe दिख रहा है, hence the other name of this particular muscle turns out to be striped muscle. ठीक है, स्ट्राइप्ड मसल. ठीक है बेटा, सो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड द कैरेक्टरिस्टिक फीचर. मैंने आपको क्या बताया, कैरेक्टरिस्टिक फीचर में जो चीजें मैं बोलूंगा स्ट्रक्चर में बताऊंगा, यहां पे ये भी करना. सो व्हाट इज इट? इट इज सिलिंड्रिकल सेल्स. दूसरा प्रॉपर्टी क्या है? Peripheral nucleus. ठीक है, और ये क्या है? Alternate dark and light band. What is this basically? Is the striations. Okay. Now let's try to list down other properties. पहला प्रॉपर्टी क्या है? That they are syncytial. What do you mean by syncytial? Syncytial refers to multi-nucleated. They are syncytial and they are multi or syncytial. इसका मतलब क्या है? They are multi-nucleated. ठीक है? And बाकी सब प्रॉपर्टीज हमने उधर लिखा है. और क्या डिफरेंशिएशन प्रॉपर्टी? जनरली आपको एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा, बोर्ड एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आएगा कि इसको डिफरेंशिएट करो, डिफरेंशिएट बिटवीन स्ट्राइटेड एंड स्मूथ मसल्स.
ठीक है. सो द अदर प्रॉपर्टी, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड द अदर प्रॉपर्टी. दीज मसल्स दे ओनली वर्क अंडर योर विल, मतलब टेक्निकली दे विल एब्सोल्युटली नॉट वर्क इफ योर ब्रेन इज नॉट सेंडिंग अप इंपल्सेस, राइट. सो सिंस दे वर्क अकॉर्डिंग टू योर विल, है ना. फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरे को हाथ उठाना है, I decide, that is why I can lift my hand, right? So technically, the brain sends up impulses to the muscles for contraction. ठीक है, कोई गर्म तवे पे हाथ लगाओगे तो ऑटोमेटिकली हाथ पीछे चले जाते हैं. That means the brain is sending the impulses to the muscles of your hands to withdraw your hand from that stupid hot thing. ठीक है, so since they are working under your will, we will call them as voluntary muscles. They are voluntary muscles. But यहाँ पे एक exception आता है बेटा, ठीक है. यहाँ पे एक exception आता है, that is जब भी मैं voluntary बोल रहा हूँ, तो that means it is working under my will, correct? But then these muscles, they also show, some of these muscles, they also show certain involuntary activity. For example, चलो देखते हैं involuntary activity क्या है ना. हमने tongue की बात की है, tongue. अब tongue एक voluntary muscle भी है, involuntary muscle भी है. It has both the property. For example, अगर किसी को जीभ दिखाना है ना, that means it is a voluntary activity. You decide. But when you are speaking, when you are talking that way, or when you are eating specifically, है ना, जब आप खाना खा रहे हो, so you don't decide the movement of the tongue कि किधर जाना चाहिए, किधर. हाँ, ये है कि दांत में से कुछ फंसा हुआ चीज निकालने के टाइम पे you decide. But constantly when you are eating, you don't decide कि tongue किधर जाना चाहिए, इधर जाना चाहिए मुंह के अंदर. So बोलने का मतलब ये है कि टंग इज अ स्ट्राइटेड मसल. टंग किससे कॉन्सेप्ट का मसल बेटा, इट इज अ स्ट्राइटेड मसल, ठीक है. बट इट हैज इनवॉलंटरी एक्टिविटी ऑल्सो. सो नॉट ऑल द स्ट्राइटेड मसल, लिसन टू माय स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट आपको नोटबुक में लिखना है. नॉट ऑल द स्ट्राइटेड मसल्स आर वॉलंटरी, ठीक है. नॉट ऑल द स्ट्राइटेड मसल्स आर वॉलंटरी, बट ऑल द वॉलंटरी मसल्स आर स्ट्राइटेड. सुना क्या, वापस बोल रहा हूं, नॉट ऑल द स्ट्राइटेड मसल्स आर वॉलंटरी बिकॉज वी हैव एन एक्सेप्शन. वन इज टंग एंड द अदर वन इज डायफ्राम, ठीक है. डायफ्राम भी देखो अलग चीज कर रहा है. फॉर एग्जाम्पल, जब आप लेट्स से फॉर एग्जाम्पल, व्हेन आई एम डूइंग सम काइंड ऑफ योगा, राइट. सो इफ यू आर डूइंग योगा, यू आर डिसाइडिंग टू टेक अ डीप ब्रेथ. तो डायफ्राम जो है ना, डायफ्राम इज अ मस्क्यूलर टिश्यू which is separating your thoracic and the abdominal cavity. Cool. So, जब आप breathe in करते हो, voluntarily breathe in करते हो, your diaphragm absolutely becomes flattened. And when you breathe out, that is when you exhale, so your diaphragm again becomes dome-shaped. So, here you are deciding the contraction and relaxation of your diaphragm. But what happens when you're sleeping? स्लीपिंग के टाइम पे तो तुम नहीं डिसाइड कर रहे हो, तो स्लीपिंग के टाइम पे भी डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स हो रहा है. सो दैट टाइम डायफ्राम इज इनवॉलंटरी इन एक्टिविटी. बट देयर आर एक्सेप्शंस एंड एक्सेप्शंस डोंट मेक द रूल, ठीक है. सो एक्सेप्शंस को कंसिडर ना करते हुए, वी हैव टू ऑल्सो राइट, वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट ऑल द स्ट्राइटेड मसल्स आर नॉट वॉलंटरी, बट ऑल द वॉलंटरी मसल्स आर स्ट्राइटेड. स्टेटमेंट समझा, ऑल दी वॉलंटरी, जो भी वॉलंटरी एक्टिविटी आप कर रहे हो, वो सारे मसल स्ट्राइटेड है. आप हार्ट की एक्टिविटी खुद से नहीं डिसाइड कर सकते, आपके जीआई ट्रैक की एक्टिविटी खुद से नहीं डिसाइड कर सकते. सो ऑल दी वॉलंटरी मसल्स आर स्ट्राइटेड. ये स्टेटमेंट आपको लिखना है, ट्रू और फॉल्स के लिए जनरली आता है. कुल और एक एक्टिविटी हम इसके बारे में बात करेंगे. There are certain skeletal muscles जो आपके bicep, tricep है, skeleton से attached है, है ना? So hence we also call them as skeletal muscles. Why are they called as skeletal muscles? Because they are attached to the skeleton. ठीक है? Voluntary का मतलब क्या है? Voluntary का मतलब works according to will. Skeletal muscle का मतलब क्या है? Attached to skeletal system या skeleton, ठीक है. तो
क्या स्केलेटल मसल्स जो है, स्केलेटल मसल्स इनवॉलंटरी एक्टिविटी कभी करते हैं? क्या सोचा है कभी कभी ऐसा है कि कोई स्केलेटल मसल इनवॉलंटरी एक्टिविटी करती है? नहीं करती है ना, स्केलेटल मसल नहीं करती। बट यू हैव एक्सपीरियंस्ड समथिंग कॉल्ड शिवरिंग, ठीक है? आप जानबूझ के शिवरिंग नहीं करते हो ना, जानबूझ के शिवरिंग कर रहे हो तो मतलब नाटक कर रहे हो। तो जब भी आप बहुत ठंडी लगती है तो आपको ऑटोमेटिकली शिवरिंग होती है। सो व्हेन यू टॉक अबाउट शिवरिंग, क्यों हो रहा है शिवरिंग? ये मेटाबॉलिक एक्टिविटी है बेटा, ठीक है? दिस इज हाउ योर बॉडी ट्राइज टू मेंटेन होमियोस्टेसिस। सो अब अगर मैं ये बात कर रहा हूँ, इफ यू टॉक अबाउट एक्सट्रीम समर्स में यू स्वेट प्रोफ्यूजली, यू स्वेट लाइक अ पिग, जोक्स अबाउट, सो यू स्वेट प्रोफ्यूजली। सो व्हाट इज द रोल ऑफ स्वेट इन योर बॉडी? पहला चीज तो वो टॉक्सिन्स को निकालता है। दूसरा चीज, इट कूल्स, इट इज एक्टिंग एज अ कूलेंट, इट कूल्स योर सरफेस टिश्यू, ठीक है? तो ये कूलिंग का काम कर रहा है, इसलिए हम इसको बोलेंगे, इसीलिए ये गर्मी के मतलब समर्स में हो रहा है। बट व्हाट अबाउट इन विंटर्स? विंटर्स में आप बॉडी का हीट मेंटेन करने के लिए क्या करते हो? शिवरिंग करते हो। तो शिवरिंग इज रैपिड कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, रैपिड कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन ऑफ योर स्केलेटल मसल्स, ठीक है? रैपिड कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन ऑफ योर स्केलेटल मसल्स। अब रैपिड कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन क्यों हो रहा है? बिकॉज फॉर एवरी कॉन्ट्रैक्शन यू रिक्वायर वन मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी, ठीक है? एंड एटीपी इज द करेंसी ऑफ एनर्जी, एटीपी इज द एनर्जी, घूम फिर कर बात तो यही है। तो जब मैं ये बोल रहा हूं कि व्हेन आई एम डूइंग, व्हेन योर बॉडी शिवर्स, योर बॉडी इज कंज्यूमिंग एटीपी, व्हेन योर बॉडी कंज्यूम्स एटीपी, देयर इज अ लिटिल बिट ऑफ हीट जनरेटेड टू द सरफेस टिश्यू, मतलब टेक्निकली द टिश्यूज आर जनरेटिंग हीट, बिकॉज़ एनर्जी को हम कैलोरी में भी गिनते हैं, राइट? सो शिवरिंग इज ओनली, शिवरिंग करने के बाद थोड़ा सा तो बेटर लगता है। क्यों? बिकॉज ऑटोमेटिकली फॉर अ मोमेंटरी टाइम दी स्केलेटल मसल्स दे रिसीव एटीपी एंड दे आल्सो रिसीव, मतलब टेक्निकली थ्रू एटीपी दे रिसीव दी हीट। इज दैट वेरी क्लियर? तो जो स्केलेटल मसल्स है वो भी एट टाइम्स दे शो इनवॉलंटरी एक्टिविटी व्हिच आई हैव टोल्ड यू, बट दैट इज नॉट दी जनरल प्रॉपर्टी। हम क्या लिख रहे हैं? जनरल प्रॉपर्टी लिख रहे हैं, ठीक है? सो Property number 1, Property number 2, Property number 3, ठीक है? Fourth property, fifth property and sixth property. Very clear? Skeletal muscles, because they are attached to the skeleton. इसके बाद next property, examples. कहाँ पे होंगे? There are the muscles of, कुछ muscles के नाम लिखते हैं, muscles of the biceps, abdomen. Abdominal muscles, ठीक है? और क्या क्या है? हाँ, costal muscles क्या बताए क्या बेटा? costal muscles, intercostal बोलते हैं, चलो, intercostal muscles are the, जो लिख रहा हूं, muscles attached between the ribs, ठीक है? और example ले लेते हैं, डायफ्राम है, फॉर हेवन से डू नॉट प्रोनाउंस दिस वर्ड एज डायफ्राम, टंग है, ठीक है? सो ये सारे आपके जो मसल्स है, दे आर एसोसिएटेड विद और दे आर कॉल्ड एज स्ट्राइटेड मसल्स। समझी क्यों? ये डायग्राम कंप्लीट चाहिए नॉन बुक में, ठीक है? चलो कम बैक टू दी नेक्स्ट टाइप ऑफ मसल, दैट इज स्मूथ मसल्स, ठीक है? अब स्मूथ मसल्स की जो सेल्स है, दी स्मूथ मसल्स हैव अ स्पिंडल शेप्ड सेल्स, and they have, so their pehla point kya tha, they are spindle shaped cells and they have a centrally placed nucleus, they have a centrally placed nucleus, theek hai? To shape pehla property likhte hai, kya hai ye? Spindle shaped cells, ठीक है? इसमें कोई स्ट्राइशंस नहीं है, इसीलिए स्मूथ मसल्स को अनस्ट्राइक्ड मसल भी लिख सकते हैं, अनस्ट्राइक्ड, ठीक है? कॉमन सेंस है, तो कॉमन सेंस की चीजें मैं लिखता नहीं हूं, ठीक है?
तो स्पिंडल शेप्ड सेल्स, कम बैक। और क्या है ये? सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस, सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस, ठीक है। एंड दे आर द नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज, ये पहला प्रॉपर्टी था एंड दूसरी प्रॉपर्टी हम लिखेंगे नो स्ट्राइएशंस, हेंस दे कॉल्ड एज अनस्ट्राइटेड। और स्मूथ को ही हम अनस्ट्राइटेड भी बोलेंगे, स्मूथ को ही हम अनस्ट्राइप्ड भी बोलेंगे, ठीक है। छोटे बच्चे जैसे पॉइंट्स नहीं लिखेंगे, बकवास। चलो, सो दिस इज प्रॉपर्टी नंबर वन, प्रॉपर्टी नंबर टू सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस एंड प्रॉपर्टी नंबर थ्री, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ प्रॉपर्टी लिखते हैं, फोर्थ प्रॉपर्टीज के कंपैरिजन में, फोर्थ प्रॉपर्टी इज दे आर यूनिन्यूक्लिएटेड, दे आर यूनिन्यूक्लिएटेड, ठीक है। सिंगल सेल, आपको पता चल रहा है कि एक सेल है, आपको पता चल रहा है कि एक सेल है, बट यहां पे आपको पता ही नहीं चल रहा है सेल कितना लंबा है, पता ही नहीं चल रहा है। देयर इज नो बैरियर, देयर इज नो डिफरेंस, पॉइंट ऑफ डिफरेंस, ठीक है। बट यहां पे आपको पता चल रहा है कि ये एक सेल है, हाँ ये एक सेल है, ये एक सेल है। सो सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस एंड दे आर यूनिन्यूक्लिएटेड, दैट इज प्रॉपर्टी नंबर फोर, ठीक है। और स्मूथ मसल्स आपको कहां पे दिखेंगे? स्मूथ मसल्स आर द मसल्स ऑफ योर मसल्स ऑफ योर जीआई ट्रैक, ठीक है। आपके आपके स्टमक से लेकर स्टमक की कॉन्ट्रैक्शन, जैसे खाना खाते हो तो स्टमक का कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन चालू होता है, यू डोंट डिसाइड द कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, राइट। सो स्टमक के मसल्स है, पूरा जीआई ट्रैक का मसल्स है, राइट। अपार्ट फ्रॉम दैट यू ऑल्सो हैव डेट्रूजर मसल्स, डेट्रूजर मसल्स आर द स्पेशलाइज्ड मसल्स ऑफ योर यूरिनरी ब्लैडर। सो यूरिनरी सिस्टम, यूरिनरी ब्लैडर का भी कॉन्ट्रैक्शन यू डोंट कंट्रोल, cool. So when you talk about the activity, है ना, तो ये जो activity है that is somewhere down the line involuntary activity, ये खुद से हो रहे हैं, and that is the integral property, they stop. कभी कभी ऐसा होता है large intestine, कभी कभी contraction fast होती है, अगर contraction fast हुई तो contraction fast हुई तो the food is absolutely moving through the GI tract, through the large intestine very rapidly. अगर fast contraction हुआ, very rapidly they are moving, तो large intestine का काम क्या है? To absorb water. So from the excreta, from the stools, the water has been absorbed because water is also a nutrient for us. ठीक है? So अगर लार्ज इंटेस्टाइन की कॉन्ट्रैक्शन बहुत रैपिडली हो रही है तो चीजें अब्सॉर्ब नहीं होंगी, बहुत सारी चीजें अब्सॉर्ब नहीं होंगी, एंड दैट विल लीड टू डायरिया, है ना। तो एकदम सुर-सुर निकल जाएगी, एकदम फास्ट कॉन्ट्रैक्शन। बट व्हेन यू टॉक अबाउट, आई डोंट नो व्हाई आई एम सेइंग दिस, बट व्हेन यू टॉक अबाउट इंटर वही लार्ज इंटेस्टाइन, कभी कभी स्लो कॉन्ट्रैक्शन होता है, एंड स्लो कॉन्ट्रैक्शन की वजह से क्या हो रहा है, दी stools, they don't move efficiently, they don't move out of the, or they are not pushed out efficiently. So, iski wajah se kya hoga, the stool remains in the large intestine for a longer period of time. So, large amount of water has been absorbed, correct? Large amount of water has been absorbed, jiske wajah se hard stools hone ke chances hai, jiske wajah se internal bleeding hone ke chances hai, hai na? Anal fissure, ye sab conditions hote hai, constipation, ye sab condition hote hai if the contraction relaxation is irregular. So you don't control this, it is involuntarily happening, cool? Iske alawa there is also one more type of muscle, iris. Aankhon ke andar bhi smooth muscle hai. So iris is guarding a window. Iris is a muscle, है ना? आँखों का जो ये है, pupil है. Pupil is the window, ठीक है? और ये pupil window से light enter करती है. It is just like camera का जो shutter होता है ना वैसे. So pupil के through the light enters, but the window की intensity, अगर light बहुत ज़्यादा है, तो मेरे को window छोटी चाहिए, because too much light will also damage your eyes. That is why you can't see the sun for a long period of time. Cool. So क्या बोल रहा था मैं? हाँ, so the window की size जो है, it is adjusted with respect to the intensity of the light. If the light की intensity ज़्यादा है, तो window की size छोटी होगी. अगर light की intensity कम है, तो automatically window की size increase हो जाएगी. That is also controlled by the shutter. और ये shutter को हम बोलते हैं iris. That is also a smooth muscle. ठीक है? इसके अलावा there are also There is also smooth muscles present under your skin.
And these muscles are called as erector pili. Erector pili. Pili का मतलब है hair, hair strand. So pili को erect करने वाला मतलब goosebumps. हम बोलते हैं ना रोंगटे खड़े हो गए. Wow, what a delightful performance. Wow, what a mind blowing performance. I got goosebumps. ये वर्ड सुना होगा आपने. बहुत सारे celebrities, judges ये सब चीजें बोलते हैं. So when you talk about goosebumps, right? Goosebumps. ये कब होता है? When you are extremely shocked or when you are extremely touched or when you are extremely angry. So in other words, it is associated with your emotions, right? So on that particular basis, goosebumps takes place. And goosebumps क्यों हो रहा है? Because ये जो hair follicle है, ये hair follicle under your skin, hair follicle जो है हाथों के, पैरों के, body hair के follicle जो है, they are attached to a smooth muscle which is called as erector pili. अगर ये erector pili muscle contract होंगे, so the deflection of the hair strand can be seen and that deflection, वो hair strand सोए हुए हैं, अगर वो deflection दिखेंगे तो that deflection is referred to as erection, pili erection. ठीक है, तो ये भी एक smooth muscle है. ठीक, तो घूम फिर कर आते हैं property के पास. Property क्या है? Fifth property क्या है बेटा? That they are involuntary. ठीक है, they are involuntary. ठीक है, और इसमें कोई exceptions नहीं है. ठीक है, सारे smooth muscles involuntary ही है. There is no smooth muscle which is voluntary. ठीक है, so ये property है with respect to involuntary muscles. Correct. दूसरा है, next property is they are also called as visceral muscles. Involuntary का meaning नहीं लिख रहा हूँ अभी मैं, पागल जैसे. They are also called as visceral muscles. Why are they called as visceral muscles? Because they are attached or they form the viscera. Viscera का मतलब क्या है? Visceral organ का मतलब क्या है? ऐसा organ which is basically forming the bulk of your body. Body की bulk जो बनाता है. For example, stomach makes a stomach is a large organ. Intestine is a large organ. It अगर आप body को open करके देखोगे तो maximum portion of your internal organs is occupied by your digestive system. So ये आपका bulk बना रहा है. तो bulk बनाने वाले जो muscles है they are called as visceral muscles. ठीक है, क्यों इसको visceral muscle बोलते हैं? Because they form the visceral muscles. ठीक है, sixth muscle, sixth point हो गया. एक और extra point यहाँ पे आता है बेटा, एक और extra point आता है with respect to एक exception वाला point लिखते हैं, that is they are autorhythmic. They are autorhythmic. ठीक है, they are autorhythmic. अगर rhythmic का मतलब autorhythmic का मतलब क्या है? For example, they have a wave like pattern of contraction and relaxation. Autorhythmic आपका heart भी है, मतलब ये खुद का एक rhythm maintain कर रहा है. धक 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 लव धक, English में लव धक, माधुरी दीक्षित के लिए धक धक. So rhythmic का मतलब ये है कि it follows a pattern, contraction relaxation. So that rhythmicity is maintained. But ये autorhythmic property जो है, that is only specific. मैंने पहले autorhythmic का spelling सही नहीं था शायद. Anyways, you guys are better than me in spelling, so you can make sure you can absolutely correct yourself with the spelling if the spelling is मेरे को ऐसे लग रहा है कि कुछ तो spelling गलत है इसमें. चलो छोड़ो ना, come back. Autorhythmicity जो property है, that is only associated with your digestive tract. GI tract का जितने भी muscles हैं, they are autorhythmic. Apart from that, when you talk about muscles of your gallbladder, में भी smooth muscles है बेटा. आपके urinary bladder में भी smooth muscles. ये autorhythmic नहीं है. ठीक है, तो ये इनकी जो प्रॉपर्टी है, ऐसा थोड़ी अगर ऑटोरिथमिक मतलब यूरिनरी ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स थोड़ी करेगा. बार बार थोड़ी हम बार बार यूरिनेशन करेंगे, नहीं करेंगे, करेंगे ऐसा अगर होता तो दो दो मिनट पांच पांच मिनट में हर इंसान सो जाता. सो नहीं होता ना ऐसे बहुत पर्टिकुलर मैटर. सो ऑटोरिथमिक प्रॉपर्टी जो है, दिस प्रॉपर्टी इज ओनली रेस्ट्रिक्टेड ओनली
autorhythmic only in case of GI tract. Only in the case of muscles of the GI tract. ठीक है, चलो example लिख लेते हैं. Example is muscles of GI tract. फिर सेम muscles of blood vessels. Detrusor muscle. Detrusor, D-E-T-R-U, detrusor muscles of urinary bladder. Detrusor muscles of the urinary bladder. Iris, erector pili. Erector pili muscle, इस सब मैंने आपको बता दिया है. ठीक है, ऑल राइट. सो द नेक्स्ट प्रॉपर्टी, ये हो गया खत्म. स्मूथ मसल में इतना ही बढ़ना है. ठीक है, नेक्स्ट कमिंग बैक टू कार्डियक मसल्स. सो ऑरिफिक प्रॉपर्टी हम यहाँ पे लिखेंगे. यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी हम ऐड कर देंगे, सिक्स प्रॉपर्टी. लेट्स नॉट डिस्टर्ब दिस सेक्शन. सेवेंथ प्रॉपर्टी इधर लिखेंगे, दे आर अनब्रांच्ड. अब कार्डियक मसल्स जो है ये स्पेशलाइज्ड मसल्स है. दीज आर ओनली रिस्ट्रिक्टेड टू द मसल्स ऑफ द हार्ट, स्पेसिफिकली ओनली मसल्स ऑफ द हार्ट. तो ये आपको कैसे दिखेंगे, लेट्स ट्राई एंड पुट अप द डायग्राम हियर. अब जो इनकी प्रॉपर्टी है बेटा, दे आर दोनों के मिश्रण है, दोनों का प्रॉपर्टी का मिक्स है. ठीक है, सो दिस इज वन स्पेशलाइज्ड. आई हैव कैटेगराइज्ड इट इन अ डिफरेंट सेक्शन ऑल टुगेदर बिकॉज़ इट इज ओनली एंड ओनली सीन इन हार्ट. अब हार्ट का एक मसल है, हार्ट इज द फर्स्ट फंक्शनल ऑर्गन टू बी फॉर्म. मतलब टेक्निकली आपके 9 months एंड 10 days का जेस्टेशन में विद इन आफ्टर द फर्स्ट मंथ द हार्ट इज बीन फॉर्म. ठीक, और राइट फ्रॉम दैट डे टिल यू डाई द हार्ट मसल्स आर कॉन्स्टेंटली कॉन्ट्रैक्टिंग एंड रिलैक्सिंग विदाउट इवन थिंकिंग अबाउट द एटीपी. मतलब टेक्निकली हार्ट मसल्स आर दोज मसल व्हिच विल नेवर गेट फटीग. देखो फटीग है वो, फटीग यू नहीं. ठीक है, फटीग, फटीग मतलब टायर्ड. जनरली अगर मैं बाइसेप ट्राइसेप के मसल बोलूं तो ये टायर्ड हो जाएंगे, है ना. ये यहाँ पे फटीग दिखे एक और प्रॉपर्टी. चलो लिख लीजिए ये एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है, आप ये लेसन में पढ़ने वाले थे पर अभी जबान से निकला है तो लिख लेते. तो एक और प्रॉपर्टी हम लिखेंगे, दे हैव नो रेजिस्टेंस टू फटीग. Whereas these muscles they have resistant to fatigue. कभी ऐसा सुना है क्या कि पेट के मसल थक गए या अरे इंटेस्टाइन के मसल थक गए? ऐसा नहीं होता. ठीक है, यूरिनरी ब्लैडर के मसल्स थक गए ऐसा नहीं होता स्पेसिफिकली. सो दे डोंट गेट टायर्ड. बट व्हेन यू टॉक अबाउट बाइसेप ट्राइसेप, अगर आप बहुत ज्यादा फिजिकल एक्सरसाइज करते हो तो कुछ होता है ना कि बहुत अपनी बात कर लो कि बहुत सारे. अब एक जिम जैसे आई रिमेंबर द फर्स्ट डे व्हेन आई वेंट टू द जिम. पहले दिन पता नहीं चलता है ना, पहले दिन आप में वो जोश रहता है जिम करने का. आप जो भी ऐसे मतलब देखते हो इधर उधर देखते हो, यू स्टार्ट जिमिंग और तभी इफिशियंटली हो भी जाता है ना. कितने भी वेट उठा लग से उठा, फॉर एग्जाम्पल अगर बाइसेप के एक्सरसाइज कर रहे हो कितने भी वेट उठा सकते हो,
क्योंकि पहला दिन है आपको, योर मसल इज नॉट यूज टू इट एंड योर मसल इज ड्रेनिंग कंप्लीटली, जितना भी उसके पास रिजर्व मटेरियल है वो सब यूज कर लेगा बट आपको काम करने नहीं देगा, बट यू वर्क करेक्ट. जब तक आप जिम में हो तब तक समझ में आता, एंड वंस यू गो बैक टू होम ना योर बॉडी स्टार्ट्स एचिंग, मतलब टेक्निकली योर बॉडी विल एब्सोल्युटली गिव अप. आपके जितने भी बाइसेप के मसल है आप कुछ भी काम नहीं कर पाओगे. आई रिमेंबर द फर्स्ट डे व्हेन आई वेंट टू द जिम, द नेक्स्ट डे आई वाज, आई रियली कुड नॉट राइट, आई कुड नॉट इवन इरेज द, बिकॉज इरेजिंग के लिए भी ये मोशन चाहिए राइट. सो माई हैंड्स वर एब्सोल्युटली दिस वे, आई वाज जस्ट लाइक महालक्ष्मी ऐसे. तो बोलने का मतलब ये है बेटा कि घूम फिर कर बात ही आ रही है, दे आर नॉट रेजिस्टेंट टू फटीग, ये जल्दी थक जाएंगे, whereas these muscles are resistant to fatigue. Similarly, your heart muscles are also resistant to fatigue. ठीक है बेटा, come back. तो ये तब से काम कर रहे हैं, by the end of your life, till then the heart is constantly working. अभी इसकी working थोड़ी सी affect हो जाएगी with respect to your body. With respect to your lifestyle, with respect to the conditions, जैसे आप physical exercise कर रहे हो तो heart ज़्यादा pump करेगा, heart strongly pump करेगा, rapidly pump करेगा. अगर आप सो रहे हो तो heart slowly pump करेगा. छोटे बच्चे में heart ज़्यादा pump कर रहा है, जैसे old age में heart is pumping comparatively slowly. So the intensity of contraction and relaxation might change, but they will not quit or they will not stop contracting and relaxing. Cool. So let's try and list down the properties of the cardiac muscle. मैं इतना section को भी raise करूँगा बेटा. अबे रहने दो. बाद में raise कर दूँगा. ठीक है? Come back. तो property क्या है? वो पहला important property है, they are cylindrical shaped. ठीक है? Cylindrical shape होने के साथ they are branched. मतलब ये जो branching है, ये एक cell एक दूसरे cell के साथ connected है. So that is called as branching. ठीक है, सो हम प्रॉपर्टीज को कंपेयर करेंगे, प्रॉपर्टीज इसका प्रॉपर्टीज लिखेंगे, देन वी ट्राई टू कंपेयर द प्रॉपर्टीज विद रिस्पेक्ट टू द अदर टू सेक्शंस. ठीक है, अब ये मसल्स में स्पेसिफिकली देयर आर सम एट सम एरियाज देयर आर इंटर प्लाज्मा मेम्ब्रेन का थिकनिंग, एट सम एरियाज द प्लाज्मा मेम्ब्रेन थिकन्स अप. So, अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन थिकन अप हो जाती है, दैट थिकनिंग इज कॉल्ड एज इंटरकलेटेड डिस्क. ठीक है, सो दीज आर द थिकनिंग्स ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन व्हिच इज रेफर्ड टू एज इंटरकैलेटेड डिस्क. क्या बोलते हैं बेटा इसको, इंटरकैलेटेड डिस्क. ठीक है, व्हाट इज इंटरकैलेटेड डिस्क, थिकनिंग ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ठीक है, सो ये पहला प्रॉपर्टी था. दूसरे प्रॉपर्टी क्या है, दे हैव सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस, they have a centrally placed nucleus. किसकी property है centrally placed nucleus? है ना, smooth muscle की property. तो ये देखो property है smooth muscle की, centrally placed nucleus. ठीक है, and they are uninucleated. मतलब ये जितना है intercalated disc plasma membrane की thickening है. That means this is marking one cell. ठीक है, similarly ये एक cell है, similarly ये एक cell है, ये एक cell है. That is how it is. ठीक है, so दूसरी property लिखते हैं हम, centrally placed nucleus. Centrally placed nucleus. अब आ गया है टाइम इसका इरेज करने का, क्योंकि चीजें मिक्सअप हो जाएंगी नहीं तो.
सेंट्रली प्लेस न्यूक्लियस हो गया, उसके बाद यूनिन्यूक्लिएटेड, यूनिन्यूक्लिएटेड का प्रॉपर्टी हम नीचे लिखेंगे बाकी का, ठीक है। सो ये मेजर चीजें हो गई, दूसरी प्रॉपर्टी हम लिखेंगे सिलिंड्रिकल शेप सेल्स, सिलिंड्रिकल शेप सेल्स, ठीक है। They show branching, they are branched, ठीक है। Apart from this, they also show the presence of striations. देखो दूसरी प्रॉपर्टी आ गई इसकी, मिक्स They also show the presence of striations. मतलब ये किसकी प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी किसकी है, striated muscles की प्रॉपर्टी है। सिमिलरली बाकी का बनाओगे मैं दो ही बना रहा हूं, नाटक नहीं करना घर पे। ओके सो दे शो द प्रेजेंस ऑफ स्ट्राइएशंस। तो एक और प्रॉपर्टी हमारी आ गई यहां पे, दैट दे आर स्ट्राइटेड, दे शो द प्रेजेंस ऑफ स्ट्राइएशंस, ठीक है। सो दिस इज प्रॉपर्टी नंबर वन, प्रॉपर्टी नंबर टू, प्रॉपर्टी नंबर थ्री, प्रॉपर्टी नंबर फोर एंड प्रॉपर्टी नंबर फाइव, ठीक है। बाकी की जो एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज है विल ट्राई टू राइट इट हियर। सो सिक्स्थ प्रॉपर्टी जो है, सिक्स्थ प्रॉपर्टी इज दे आर यूनिन्यूक्लिएटेड, दे आर यूनिन्यूक्लिएटेड। सेवेंथ प्रॉपर्टी क्या है, दे आर वॉलेंटरी, दे आर इनवॉलेंटरी, दे आर इनवॉलेंटरी मसल्स। कितवा प्रॉपर्टी है बेटा, सेवेंथ प्रॉपर्टी, ठीक है। उसके बाद वाली प्रॉपर्टी क्या है, दे शो दे आर ऑटो रिदमिक, रिदमिक का सही मैं भी इधर करेक्ट करता हूं, muscles have the ability to produce their own impulse. इसीलिए जो खुद से काम कर रहा है इसको ब्रेन, आपके ब्रेन इज नॉट कंप्लीटली सेंडिंग अप फायरिंग अप इंपल्सेस टू योर हार्ट टू फंक्शन। अगर ऐसा होता तो कंटिन्यूसली ब्रेन नहीं भेज रहा बेटा, ब्रेन सिर्फ हार्ट बीट को इंक्रीज डिक्रीज करा रहा है, बट वो जो हार्ट बीट हो रहा है दैट इज नॉट ड्यू टू योर ब्रेन, ठीक है। अगर ऐसा होता तो सारे कोमाटोस पेशेंट मर जाने चाहिए थे, बिकॉज ब्रेन साइलेंस हो गया। अगर ब्रेन साइलेंस हो गया है तो ब्रेन विल नॉट बी एबल टू सेंड इंपल्सेस टू योर हार्ट, ठीक है। तो स्पेसिफिकली बोलने का मतलब यह है दैट ब्रेन इज नॉट इन्वॉल्वड इन सेंडिंग इंपल्सेस टू योर हार्ट, इट इज ओनली एसोसिएटेड विद रेगुलेशन ऑफ हार्ट रेट, रेगुलेशन ऑफ हार्ट रेट। हार्ट रेट का मतलब क्या है, नंबर ऑफ हार्ट बीट्स पर मिनट। सो बस उतना ही, बट अदरवाइज द मसल्स जो भी इलेक्ट्रिसिटी इसको चाहिए वो कहां से आ रही है, वहां थ्रू द नर्व्स आएंगी। जो इसको चाहिए वो कहां से आ रही है, थ्रू द नर्व्स आएंगी। जो इसको चाहिए कहां से आ रही है, खुद बना रहा है, ठीक है। सो दे आर मायोजेनिक, दिस इज वन ऑफ द एक्सक्लूसिव प्रॉपर्टी ऑफ द कार्डियक मसल्स। दसवीं प्रॉपर्टी हम लिखेंगे, दे आर रेजिस्टेंट टू फटीग, ठीक है। एग्जाम्पल्स कहां पर लिखेंगे हम, एग्जाम्पल्स में मेरे को पता ही है, एग्जाम्पल्स इज हार्ट मसल, ठीक है बेटा। इतना आपको समझ गया होना चाहिए।
ठीक है. सो दैट इज ऑल विद रिस्पेक्ट टू दी टाइप्स ऑफ मसल्स. स्ट्राइटेड स्मूथ कार्डियक, ठीक है. स्ट्राइटेड मसल्स को क्या बोलते हैं? वोल्ट्री मसल्स या स्केलेटल मसल्स. स्मूथ मसल्स को क्या बोलते हैं? इनवोल्ट्री मसल्स या विसरल मसल्स. और कार्डियक मसल्स को क्या बोलते हैं? कार्डियक मसल्स, ठीक है. So that is with respect to the muscles. Now I am getting out of the frame, so you can absolutely take, you can copy this much so that I am free to raise this particular board and then we can start up with nervous tissue. Nervous tissue हमने already है ना last year 8th standard में neurons पढ़ाया है, है ना. Y-heart diagram बनाते हो तुम लोग, है ना. तो last year हमने वो भी पढ़ाया है, तो we just have to revise very quickly. ठीक है, चलो मैं इरेज कर रहा हूं ये. न्यूरॉन्स का डायग्राम आपके पास होगा बट भी काम तो बनाना पड़ता. चलो ठीक है, बना देंगे. The next type of tissue, muscular tissue हो गया है. तो अभी हमको बात करना है with respect to nervous tissue. So nervous tissue का major function क्या होगा बेटा? कहां पे होगा नर्वस टिश्यू? क्यों होगा? व्हाट इज द रोल? ये सब चीजें आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए. सो नर्वस टिश्यू इज बेसिकली द टिश्यूज ऑफ योर व्हिच इज प्रेजेंट इन योर ब्रेन एंड योर नर्वस सिस्टम व्हिच फॉर्म्स द पार्ट ऑफ योर नर्वस सिस्टम. अब नर्वस सिस्टम इज द स्पेशल प्रॉपर्टी व्हिच इज गिवन टू अस सो दैट वी कैन एब्सोल्युटली रिस्पॉन्ड वेरी वेल. वी कैन रिस्पॉन्ड टू अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ स्टिमुलस वेरी एफिशिएंटली. तो ये प्रॉपर्टी हमको दिया है एंड दिस प्रॉपर्टी इज बेसिकली ड्यू टू द नर्वस टिश्यू. प्लांट्स डोंट हैव अ नर्वस सिस्टम, राइट. प्लांट्स कैन नॉट रिस्पॉन्ड टू अ स्टिमुलस. प्लांट्स जो भी रिस्पॉन्ड करते हो केमिकल या लाइट या वाटर के प्रेजेंस में करते हैं या वाटर के रिक्वायरमेंट में करते हैं, ठीक है. नर्वस टिश्यू में यू हैव टू मेजर टाइप्स ऑफ टिश्यू. वन इज कॉल्ड एज न्यूरल टिश्यू एंड द अदर इज कॉल्ड एज नॉन न्यूरल टिश्यू. ठीक है, जो न्यूरल टिश्यू है, न्यूरल टिश्यू इज एसोसिएटेड विद इंपल्स फॉर्मेशन. Neural tissue is associated with impulse formation, transmission. ठीक है, whereas non-neural tissue they have no impulse formation. ठीक है, neural tissue is made up of neurons. ठीक है, neurons are the structural and functional
यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम, ठीक है। वेल हियर नॉन न्यूरल टिश्यू दे हैव नो इंपल्स फॉर्मेशन एंड दे हैव मल्टीपल फंक्शंस, दे आर मेड अप ऑफ न्यूरोग्लिया सेल्स, मतलब दे आर एक्सेसरी, दे आर सपोर्टिव, दे हैव अ डिफरेंट फंक्शन अपार्ट फ्रॉम इंपल्स फॉर्मेशन, दे हैव अ ऑल्टुगेदर डिफरेंट फंक्शन, ठीक है। सो दे आर मेड अप ऑफ न्यूरोग्लिया सेल्स, ठीक है। न्यूरोग्लिया सेल्स फॉर्म 90% ऑफ नर्वस टिश्यू, ठीक है। सो नाउ लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड न्यूरॉन्स। नर्वस टिश्यू में ये अपना न्यूरोग्लिया सेल्स के टाइप्स ले लेते, पहले ही खत्म कर देते, बहुत ही छोटा सेक्शन है, ठीक है। आपको ज्यादा इसमें डिटेल में जाना नहीं है, यू जस्ट हैव टू नो द नेम्स ऑफ द सेल्स एंड द फंक्शन ऑफ दैट पर्टिकुलर सेल, ठीक है। सो यू हैव वन सेल व्हिच इज कॉल्ड अ श्वान सेल, श्वान सेल, देन यू हैव ओलिगोडेंड्रोसाइट, देन यू हैव श्वान सेल, ओलिगोडेंड्रोसाइट, then you have microglia cells, ठीक है। apart from that you also have one more cell which is called as ependymal cells, ठीक है। कितने cells हैं? चार cells, ठीक है। Schwann cell is associated, Schwann cell and oligodendrocyte almost same function है, Schwann cell बनाएगा, it is associated with Myelin sheath production, myelin sheath production in PNS, that is peripheral nervous system. When an oligodendrocyte का काम क्या है? Myelin sheath production. Myelin sheath production in CNS, मतलब अगर ब्रेन में व्हाइट मैटर है, ब्रेन में माइलिन शीथ है, वो किसकी वजह से बनाए? ओलिगोडेंड्रोसाइट। Whereas बाहर नर्व्स में जो माइलिन शीथ है, that is because of Schwann cell, ठीक है। अरे एक और सेल भूल गया, एक और सेल यहां पर लिखता हूं, ठीक है। एक और सेल है जिसका नाम है एस्ट्रोसाइट इज एसोसिएटेड विद इट फॉर्म्स ब्लड ब्रेन बैरियर, BBB, मतलब ब्लड ब्रेन बैरियर, ठीक है। जो भी टॉक्सिन्स हैं, जो भी देयर आर सम ब्रेन इज सिलेक्टिवली, ब्रेन के अंदर सिलेक्टिव चीजें जाती है, राइट, इट इज सिलेक्टिवली परमिएबल, दिस ब्लड ब्रेन बैरियर मेक्स इट सिलेक्टिवली परमिएबल, कि कुछ ऐसे कंपोनेंट्स जो कहे हजार्डस टॉक्सिन्स है, जैसे एंटीबायोटिक्स है, ये सब चीजें ब्रेन में इजिली जा नहीं पाती। देयर आर सम बैक्टीरिया व्हिच कैन नॉट एंटर, देयर आर सम वायरसेस व्हिच कैन नॉट एंटर, राइट। सो इट बेसिकली एक्ट्स एज अ बैरियर, इट इज बेसिकली एक्टिंग एज अ सीव फॉर द एंट्री ऑफ सर्टेन टॉक्सिन्स, ठीक है। सो ब्लड ब्रेन बैरियर, ependymal cells आर एसोसिएटेड विद CSF प्रोडक्शन, ependymal cells आर एसोसिएटेड विद CSF प्रोडक्शन, CSF माने सेरिब्रो, ब्रेन के अंदर स्पाइनल कॉर्ड के अंदर एक फ्लूइड है, सो CSF रेफर्स टू सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड इज एसोसिएटेड विद न्यूट्रिशन सप्लाई टू दी ब्रेन, इंटरनल टिश्यूज एंड कंडक्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स, ठीक है। माइक्रोग्लिया सेल्स आर दी फेगोसाइट्स ऑफ ब्रेन, माइक्रोग्लिया सेल्स आर एसोसिएटेड विद फेगोसाइट्स ऑफ द ब्रेन, मतलब बाय चांस अगर कोई ऐसा इंफेक्शन या कोई ऐसा बैक्टीरिया, कोई ऐसा टॉक्सिन चला गया ब्रेन के अंदर, सो देयर आर माइक्रोग्लिया सेल्स एट स्पेसिफिक एरियाज जो ये पैथोजेंस को खा जाएंगे। फिर
So they are phagocytes. So that forms your neuroglia cells. Now let's understand what is neurons. ठीक है, अब न्यूरॉन का डायग्राम आपको आना चाहिए बेटा, मेरे को ये वापस बनाने की जरूरत नहीं होनी चाहिए थी, बट ठीक है, न्यूरॉन्स का हम डायग्राम आप नोटबुक में बना सकते हो, पिछले साल मैंने बताया है आपको, ठीक है, बट assuming that there might be a few new students in the class, so let's quickly start and take up the diagram of this thing, neurons. मेरे साथ ही बना लो, अभी क्या करूं, मैं वीडियो पॉज नहीं कर सकता. सो दिस इज ओनली फॉर द न्यू पीपल हु हैव एडमिटेड. Look at the way I'm drawing the diagram so that you can get a practice of the technique of drawing the diagram. Yes. ठीक है, what have you seen here is a cyton, this is long filament like structure जो हमने बनाया, that is a axon. ठीक है, अब ये हम डायग्राम के साथ बनाते बनाते we'll try to understand the structure. So cyton जो है, it is star shape, stellate shape, and cyton, this cyton has extensions. These extensions are called as dendrite. We'll बाद में label करेंगे, ठीक है, they are called as dendrite. And the dendrites are the receivers of the stimulus. Dendrites is stimulus आएंगे बेटा, ठीक है? Dendrites is stimulus आएंगे and that electrical impulse will be generated and that electrical impulse will be transported through this wire. और ये wire क्या है? Axon. जैसे ही ये point पे आता है, axon का जो यहाँ मतलब electrical impulse is flowing through this wire और जैसे ही यहाँ पे आता है, again that electrical impulse will bifurcate into number of branches. And this is the axonal end, axonal bulb, yeah, also called as presynaptic knob. ठीक है, so axonal bulb, ये axonal bulb यहाँ पे end हो रहा और यहाँ पे तुम्हारा नया axon, नया dendrite होगा, मतलब new neuron will be seen. इसके बाद एक नया dendrite होगा. So जो electrical impulse यहाँ तक पहुँचा, that will be conducted or transmitted to the other neighboring subsequent neuron, which will take it from there. Cool. So this is with respect to the structure. अब इसके साथ हम लोगों को और दो तीन structures add करने हैं. Around these, understand? Around these axons, there are complete covering of a fatty layer, and that fatty layer is referred to as myelin sheath. देखो बेटा हमने ये, it is just like a sambar wadi. I told you this in your last class.
मतलब ये हमने 2D डायमेंशनल डायग्राम बना रहे हैं, हमने न्यूरॉन लिया है 3D, उसको बीच में से कट किया है। अदरवाइज अगर कट नहीं किया होगा तो ये पूरा का पूरा अगर ये एक्सॉन है, सो योर एंटायर माइलिन शीथ इज सराउंडिंग दिस पर्टिकुलर एक्सॉन, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा दो साइड में नहीं है, दो इसके लिए नहीं है, ऐसे बीच में ट्रेन की पटरी नहीं जा रही है, दो साइड पत्थर रखे हैं, ठीक है। सो इट इज स्पेसिफिकली इट इज अराउंड द एक्सॉन एंड अ न्यूरॉन कैन बी एब्सोल्युटली लॉन्ग एज 1 meter ऑल्सो, इट इज द लॉन्गेस्ट सेल ऑफ योर बॉडी। So this myelin sheath is absolutely discontinuous. बहुत सारे I don't want to take anybody's name, but बहुत सारे लोगों का concept थोड़ा सा उल्टा हो जाता है, myelin sheath को बाहर दिखा देते हैं, myelin sheath is always inside. टेक्सटबुक में भी लेबलिंग सही नहीं होगा तो भी ये कॉन्सेप्ट समझ लो, myelin sheath अंदर होगा, श्वान सेल उसके बाहर होंगे बेटा। ठीक है, सो दिस इज व्हाट यू हैव ड्रॉन इज अ माइलिन शीट। अब ये माइलिन शीट के ऊपर आई टोल्ड यू ये लकड़ी है, लकड़ी के अंदर मसाला भर दिया और उसके ऊपर हमने मस्त अभी मैदे का कवरिंग बना रहे, ठीक है। अब वो मैदे का कवरिंग इज योर श्वान सेल, ठीक है। लेट्स मेक अप दिस श्वान सेल अराउंड दिस, ये है इसके ऊपर एक कवरिंग है, दैट इज माइलिन शीट, ये एक्सॉन है, इसके ऊपर कवरिंग है, माइलिन शीट इज कवरिंग के ऊपर, इस कवरिंग के ऊपर एक और फ्लैट सेल की कवरिंग है, दिस इज दिस फ्लैट सेल इज श्वान सेल। इसके अंदर हमारे न्यूक्लियस, श्वान सेल न्यूक्लियस, ठीक है। सो नाउ द डायग्राम ऑफ द एंटायर एक्सॉन इज नॉट येट कंप्लीट, ठीक है। अब साइटॉन के पास जाते हैं, साइटॉन के अंदर देयर आर सर्टेन ग्रैन्यूल्स, ये ग्रैन्यूल्स क्या है बेटा, दीज ग्रैन्यूल्स आर कॉल्ड एज मिसल्स ग्रैन्यूल्स। नाउ दीज ग्रैन्यूल्स आर बेसिकली the association of endoplasmic reticulum, that is rough ER and ribosomes, ठीक है। So the measles granule, इसके अलावा there is also the cytoskeleton of the cell, अपने cell the unit of life में cytoskeleton पड़ा है। Every particular cell has its own architecture, its own structure. अब ये structure क्यों maintain हो रहा है, अभी structure is due to the cytoskeleton. So see, and neurons का भी cytoskeleton है. And that cytoskeleton is called as neurofibrils. ऐसे cytoskeleton axons में भी होंगे, ठीक है। So now the diagram is complete. Let's try to label this particular structure. So सबसे क्या है? सबसे पहला क्या है? Dendrites. What are dendrites? They are receivers of stimuli, receivers of stimuli, ठीक है। Dendrite branches है, अब ये जो dendrite का, this dendrite का एक trunk like structure जो है, that is called as dendron. Dendrite branch है, dendron उसका trunk है, ठीक है। The cell, this particular structure is called as cyton ya cell body ya soma ya perikaryon, kitne sare naam hai, theek hai। What are these are measles granules, kya ye measles granules,
What are measles granules? They are association of ER and ribosomes. What is the function of measles granule? जो राइबोसोम का फंक्शन है प्रोटीन सिंथेसिस, मतलब न्यूरोट्रांसमीटर बनाना, हॉर्मोन्स बनाना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. ठीक है, मीजल्स ग्रैन्यूल. उसके बाद ये क्या है? हाँ, कलर चेंज हो गया. ठीक है, कलर चेंज हो गया, माफ कर दो. व्हाट इज इट? Neurofibrils. What are neurofibrils? They are the cytoskeleton. ठीक है, this junction जहां से तुम्हारा एग्जॉन चालू होता है, ये junction को हम बोलेंगे बेटा. This junction is called as axon hillock. Junction is called as axon hillock. What is this? It is the point junction between cyton and axons. ठीक है, उसके बाद कंटिन्यू हो गया. हो गया इतना अपना with respect to cyton हो गया. अब बाकी के labelings with respect to axon. Axon के labelings हम इधर करते हैं, ज़्यादा नहीं है. फिर उसके बाद ये. ठीक है. So now what you can see here inside जो भी आपने मैंने diagram के साथ ही बनाया बनाकर बताया था. What is this tube like wire को हम बोलेंगे axon. What is the axon? What is the role of axon? It is associated with transmission of impulse. Transmission of impulse. ठीक है, एक्सॉन के अराउंड क्या था बेटा? एक्सॉन के अराउंड था माइलिन शीट. व्हाट इज द रोल ऑफ माइलिन शीट? इट एक्ट्स एज अ, इट इज अ फैटी लेयर एक्टिंग एज अ इंसुलेटर टू एक्सॉन. मतलब जो भी आयोन्स की वेस्टेज है. अब इलेक्ट्रिसिटी, व्हेन आई से इंपल्सेस, आई एम टॉकिंग अबाउट द इंपल्सेस आर इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस, बट दीज इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस आर जनरेटेड ड्यू टू आयोन्स. टू प्रिंसिपल इलेक्ट्रोलाइट, दैट इज सोडियम एंड पोटेशियम. पूरी इलेक्ट्रिसिटी इज ड्यू टू सोडियम एंड पोटेशियम. ठीक है, सो जो अगर माइलिन शीट जहां जहां पे नहीं है वहां पे वेस्टेज ऑफ चार्जेस, मतलब चार्जेस सेल के अंदर से बाहर जा सकते हैं, जिसकी वजह से दी इलेक्ट्रिसिटी, इंपल्स की इंटेंसिटी वीक हो जाएगी. ऐसे होता है ना कभी कभी, कुछ बच्चों की मेमोरी बहुत स्ट्रांग होती है. दैट मीन्स दे आर एबल टू रिकलेक्ट थिंग्स एंड दे आर एबल टू प्रोड्यूस इट वेरी फास्ट, राइट. बट कुछ बच्चों की ये कम होती है. फॉर एग्जाम्पल मेमोरी कम होती है तो उनको थोड़ा सा टाइम लगता है. इसका मतलब यहाँ पे हो क्या रहा है? इट माइट बी इट इज ड्यू टू वेस्टिंग ऑफ द इंपल्स. मतलब जो इंपल्स आ रहा है, इंपल्स आपके टंग तक आने तक इट एब्सोल्युटली बिकम्स वीकर बिकॉज ऑफ द लॉस ऑफ द आयन्स. सो माइलिन शीट किससे बना है? माइलिन शीट बना है, हु मेक्स अप द माइलिन शीट? Schwann cell. ये क्या है बेटा? ये है Schwann cell. Producers myelin sheath. And Schwann cell is a flat cell. ठीक है? आसूचे Schwann cell nucleus. ठीक है, at points as you can see there are several junction points जहां पे myelin sheath नहीं है but Schwann cell is present. So Schwann cell is continuous whereas myelin sheath is discontinuous.
So the junctions or the nodes, between the Schwann cells, ये जो नोड्स आपको दिख रहे हैं दोनों के बीच की जो नोड है दैट व्हाट इज नोड्स ऑफ रैनलियर, आई एम मार्किंग इट हियर बेटर, ठीक है, हेल्पलेस कुछ नहीं कर सकता मैं, आई एम मार्किंग इट हियर, ठीक है, व्हाट आर दोस, इट्स कॉल्ड एज नोड्स ऑफ रैनलियर। आप चाहते हो, लड़कियां चाहती है तो इसको रणवीर बोल सकते हो, बट रणवीर नोट्स ऑफ रणवीर सुनकर रणवीर सिंह या रणवीर कपूर खुश नहीं होंगे, ठीक है, सो लेट्स नॉट स्पॉइल आवर प्रोनाउंसिएशन, इट इज रैनलियर, नोट्स ऑफ रैनलियर, व्हाट आर नोट्स ऑफ रैनलियर, इट इज जंक्शंस और इट इज जंक्शंस वेयर माइलिन शीथ, माइलिन इज डिसकंटिन्यूअस, ठीक है, फिर आते हैं एक्सॉन का, अभी एक्सॉन के लिए मैं लाल मार्कर यूज करूंगा, एक्सॉन्स ब्लू मार्कर दे देंगे अंदर, कम बैक, सो एक्सॉन जो है यहां पर आकर एक्सॉन विल फॉर्म ब्रांचेस, सो दैट इज कॉल्ड एज एक्सॉनल, arborization. What is axonal arborization? It is nothing but branching of axons. ठीक है? This is called as axonal bulb or एक्सोनल नॉब और प्री साइनैप्टिक नॉब और इट इज ऑल्सो रेफर टू एज टीलोडेंड्रिया, डोंट गेट कंफ्यूज, टीलो का मतलब है एंड, डेंड्रिया रेफर्स टू ब्रांचेस, डेंड्राइट से आपने क्यों बोला, क्योंकि ब्रांचिंग के जैसे दिख रहे, सो टीलोडेंड्रिया, ठीक है, सो दिस मार्क्स द end of one neuron, समझा, इसके बाद जो होगा that will be this particular axonal knob by synapse by a junction called as synapse, ये synapse के वजह से it will be connected to another neuron, ठीक है, another dendrites, ठीक है, so neuron हो गया, neuron के functions हो गए, सब कुछ absolutely spick and span and the chapter here gets over, ठीक है, that is all for today, take care of yourself, और तो कुछ नहीं बोलना है मेरे को, this was a massive chapter, मतलब specifically leading to specifically associated with zoology, और तुम्हारे सिलेबस में जूलॉजी का एक और चैप्टर आता है दैट इज एनिमल किंगडम, बट एनिमल किंगडम इज ओनली देयर फॉर योर, अकॉर्डिंग टू स्कूल सिलेबस इट इज देयर फॉर योर सीबीएसई बट नॉट फॉर द स्टेट, स्टेट को 10th स्टैंडर्ड में है, सो वी विल हैव टू डिसाइड ऑन दिस पर्टिकुलर पॉइंट दैट हाउ डू वी टेक इट, ठीक है, सो दैट एंड्स विद आवर क्लास फॉर टुडे, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, गॉड ब्लेस यू, एंजॉय योर डे, एंजॉय द रेन्स, प्लीज बी सेफ, take care of yourself, keep your immunity strong and maintain social distancing, baki sab aap aaj tak se sun sakte ho, that is all for today, take care of yourself, thanks, bye.